नमस्ते सर। देखिए सर, ये जो मकान है, ये पूरी मकान तो बहुत बड़ा है। ये रूम है। ये रूम के पूरे, जब ये दिन के टाइम में भी बहुत धीरे धीरे आवाज़ आ रही है। पहले तो बहुत फास्ट, रात को बहुत तेज़ी से आती है, और दिन में तो अभी अभी जस्ट धीरे से आवाज़। वो कोना है ना, कोना देखिए, कोना, ये नमस्कार दोस्तों। अभी जो आपने आवाज सुना, ये प्रायः हर किसी के घर में आता है और इससे बहुत लोग डर भी जाते हैं। और ये ज्यादातर रात में होता है। फिर आपको लगता है भाई कहीं छत के ऊपर कोई चल तो नहीं रहा है, कोई कुछ फेंक तो नहीं रहा है। इस चक्कर में क्या होता है, बहुत लोग घर का हवन करवाते हैं, बहुत लोग घर का जो है मतलब कुछ टोटका लगाते हैं भाई कि जादू मंत्र कोई तो कर नहीं दिया, तब भी वो आवाज नहीं जाता है और कमाई हो जाता है पंडित का और मौलवी का। तो दोस्तों, आखिर क्या रीजन है कि भाई आप रात में अचानक सोए हुए हैं और जो है छत से टक टक खट खट जो भी आवाज आए तो इस तरह का आता है। तो यहाँ पे हम आपको इंजीनियरिंग एंड साइंटिफिकली रीजन बताऊंगा। यहाँ पे आपको डरने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, बिल्कुल मत डरिएगा। और ये एक सटीक रीजन है कि भाई अगर आप इस चीज में जानकार हो गए हैं तो भाई आपको कोई दिक्कत नहीं है। और अगर आवाज आ रहा है तब सर से इसका समाधान क्या है, तो हम समाधान पे भी बात करेंगे। तो चलते हैं और देखते हैं। तो सबसे पहले ये जान लीजिए कि भाई ये है क्या, भाई ये आवाज जो है क्यों आती है। छत ढलाई होती है तो वहां तक ठीक है। और ज्यादातर आवाज जो है ये आपका आएगा कहां से, जो टेरेस फ्लोर है, चाहे एक ही मंजिल ढलाई किए है उसके छत से आता है। तो दोस्तों चलिए यहाँ पे, तो अब यहाँ पे देखिए कि ये आवाज की हम बात कर रहे हैं। तो मुख्य इसके पीछे एक रीजन है। और सबसे पहले बता दो, डरने की कोई जरूरत नहीं है और आपको ये ऊपर जाके छत पे जाके चेक भी नहीं करना है क्या हो रहा नहीं हो रहा। पहला रीजन है कि भाई थर्मल एक्सपेंशन एंड कॉन्ट्रैक्शन। अब ये क्या है, देखिए यह क्या होता है कि दिन के समय में जो है गर्मी की वजह से एक्सपेंस करता है आपका स्टील और कंक्रीट, वो तो आपको प्रॉपर्टी पता ही है। और जब रात जैसे होने लगता है तो ये जो है आपका कॉन्ट्रैक्शन, मतलब वो जो सिकुड़ना शुरू हो जाता है। अब ये एक्सपेंशन और कंस्ट्रक्शन के बीच में जो है ये जो है समय लगता है, उसी में जो है ये खट खट की आवाज आती है। कभी कभी क्या होता है, अगर प्रॉपर तरीके से आप छत की ढलाई नहीं किए हैं, कहीं हनीकम रह गया है, अब उसी बीच को लेकर के अंतराल में अब क्या है, अब क्या देखिएगा समझिएगा। जो कंक्रीट जो होता है उसमें जो छोटे छोटे जो है मोलिक्यूल होते हैं, और उससे क्या होता है कि जो है एक दूसरे से रगड़ा पैदा करना आता है। और अच्छा, इसी चीज को लेकर के जो है फ्रिक्शन मूवमेंट होने की वजह से पट पट की आवाज होती है। और ये ज्यादातर आपका जो सुबह रात 12 बजे से लेकर के सुबह 4 बजे के बीच बहुत आता है। अब यहां समझते हैं, तो ये क्या ये खतरे की निशानी है? नहीं भाई। तो अब क्या है कि और आगे इसके बारे में जान लीजिए। डिफरेंशियल सेल मूवमेंट एंड सेफ्टी। अब इसमें डिटेल में बताऊं मैं, क्या होता है कि आपको पता है कि कंक्रीट का और स्टील दोनों इस्तेमाल करते हैं हम जो है छत की ढलाई में। तो दोनों का फैलने और सिकुड़ने का जो समय है, मतलब रेट ऑफ एक्सपेंशन एंड कॉन्ट्रैक्शन अलग अलग होता है। इस अंतर के कारण ही जो है अंदरूनी जो है अंदर से तनाव, मतलब कि खिंचाव पैदा करता है, और उससे जो आपका जो है एक आवाज आता है। बहुत लोग को लगता है भाई कि ये कोई हम घर बनाए हैं, हमारे ऊपर कोई जो है जादू टोना कर दिया है। तो ये सब कुछ नहीं है। और ये अगर ये ज्यादा आ रहा है, एक समान प्रक्रिया है। अगर ये ज्यादा आ रहा है, रात में लगातार आ रहा है, तो ये जो है आप इसमें हम इसका सॉल्यूशन बताएंगे क्या करना चाहिए। तो आगे बढ़ते हैं। तो एक चीज तो हो गया, समझ गए किस लिए हो रहा है। कंक्रीट और स्टील का जो है एक्सपेंशन और कंट्रैक्शन की वजह से हो रहा है। अब इसका हम चलते हैं सॉल्यूशन पे। भाई सॉल्यूशन बताना जरूरी है। सॉल्यूशन क्या है? सॉल्यूशन बहुत इजी है। आप इसमें जो है ये कर सकते हैं,
हीट के वजह से हो रहा है, दिन में टेम्परेचर ज़्यादा और रात में कम होने की वजह से हो रहा है। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा हमें जो है, पहला है सॉल्यूशन ये, रिड्यूस हीट एब्जॉर्प्शन, ये करना पड़ेगा। इसके लिए क्या करना पड़ेगा, सस्ता क्या है कि भाई व्हाइट वॉश कर सकते हैं। अब क्या होता है कि व्हाइट चीज जो भी होता है ना, वो रिफ्लेक्ट करता है टेम्परेचर को, और यानी तो लाइम वॉश, और थोड़ी सो जो है छत के ऊपरी सतह पे चूने से या सफेद व्हाइट एक्रेलिक पेंट से आप पेंट कर सकते हैं। थोड़ी मोटी करेंगे तब भी अच्छा है। और नॉर्मली क्या होता है, सफेद रंग की जो है आपका ये होने की वजह से आपका, माफी चाहता हूं थोड़ा एक कॉल आ रहा था। अब हम यहाँ पे चलते हैं और बताते हैं, जरा समझिएगा। सफेद की हम बात करते हैं, आगे बढ़ते हैं। जो सफेद कलर होता है ना, वो टेम्परेचर को 5 से 7 डिग्री कम कर देगा। ऐसे ही आपका सोल्यूशन हो सकता है। नेक्स्ट क्या है, दूसरा क्या है आपका, ये रिड्यूस हीट ऑब्जर्वेशन, जिसमें जो है आपने लाइम में आप यानी तो जो है वाइट वॉश कर सकते हैं। नेक्स्ट आगे है कूलिंग टाइल। ये कूलिंग टाइल क्या है आपका जो है, ये आपको इजी तरीके से मिल जाएगा, चाइना मोजेक जिसको बोलते हैं। और ये टाइल खास करके गर्मी को रिफ्लेक्ट करता है। अब हीट होगा ही नहीं आपका छत, तो ये वाला समस्या आराम से हो जाएगा। तीसरा कूलिंग टाइल आपको मार्केट में इसी तरह से मिल जाएगा। सॉल्यूशन पर हम चल रहे हैं, जरा याद रखिएगा। एक होता है थर्मल इंसुलेशन लेयर, आप ये भी कर सकते हैं। थर्मल इंसुलेशन लेयर आप जो है मार्केट में पता कर लीजिए, उसको करेंगे तो इससे भी आपका जो है टेम्परेचर जो है अंदर तक पहुंचने नहीं देगा। तो ये इससे आप बच सकते हैं, लेकिन डराने की जरूरत नहीं, याद रखिएगा। चौथा है आपका इससे बचने के लिए जो है ब्रिक बैट कोबा। ब्रिक बेड कोबा क्या होता है, छत ढलाई के बाद जो है उसके ऊपर टूटा फूटा ब्रिक को बिछाया जाता है, और उसके ऊपर जो है सीमेंट और बालू का जो है मतलब मोटार का घोला बना करके उसके ऊपर डाला जाता है। फिर उसके ऊपर जो है पूरा मतलब कि पूरा प्लेन कर दिया जाता है। तो इससे भी आपका जो हीट रिड्यूस होगा, इस तरह का प्रॉब्लम नहीं होगा। और एक आता है XPS या EPS शीट्स। ये क्या होता है आपका जो है, ये भी आपका जो है ये टेम्परेचर को जो है कम करता है, और इससे भी आप जो है बच सकते हैं। और ये लगाने के बाद उसको फ्लोरिंग आप आराम से कर सकते हैं। नेक्स्ट क्या है, तो इतना तो क्लियर हो गया। ये 5 तरीका से आप अपने छत को इस तरह की आवाज से बचा सकते हैं। और फिर आगे बात करते हैं। अब कंस्ट्रक्शन, एक और चीज है ड्यूरिंग कंस्ट्रक्शन। ड्यूरिंग कंस्ट्रक्शन क्या करना है, कंस्ट्रक्शन के समय में जो हमको प्रिवेंशन जो लेना है वो ये है कि जब छत ढलाई हो जाता है, तो छत ढलाई होने के बाद, छत ढलाई के समय जो है कंक्रीट में जो बोला था, कंक्रीट वाइब्रेटर प्रॉपर तरीके से इस्तेमाल करना है, जिससे क्या है कि कोई भी तरह का गैप ना आए कंक्रीट और सरिया के बीच में। दूसरा वाटर क्यूरिंग, वाटर क्यूरिंग जरूर इस्तेमाल कीजिएगा, ये 10 to 14 डेज। वही अगर जो है प्रॉपर तरीके से वाटर क्यूरिंग नहीं होने की वजह से भी ऐसा होता है। और अगर आपका जो है बिल्डिंग 45 मीटर से ज़्यादा है, तब आपको एक्सपेंशन ज्वाइंट देना है, याद रखिएगा। तो ये सब चीज़ है। तो अब हम इसके कंक्लूजन पे चलते हैं, ज़्यादा समय नहीं लेते हुए जो है, क्योंकि बहुत लोग परेशान थे इस चीज़ को लेकर के जो है, सर हमारे छत से कुछ इस तरह के आवाज़ें आती है, क्या करना चाहिए। तो उम्मीद करते हैं ये क्लियर हो गया। कंक्लूजन पर अगर हम चलेंगे तो बस कंक्लूजन इसका यही है कि जिस समय आप छत ढलाई कर रहे हैं तो प्रॉपर तरीके से जो है कंक्रीट ढापे इस्तेमाल कीजिए, और जो है वाटर क्यूरिंग कीजिए, और अगर हो सके तो जो है उसके ऊपर कूलिंग टाइल लगा दीजिए, इस तरह का समस्या नहीं आएगा। ठीक है दोस्तों,
मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।